नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से नए वीडियो में। आपका दोस्त मनीष शर्मा। दोस्तों, यह जो सिरप आप देख रहे हो खांसी के लिए बहुत ही अच्छी सिरप है। अगर आपको पुरानी से पुरानी खांसी हो रखी है, आपकी खांसी सही नहीं हो रही है या आपके बच्चों को भी खांसी हो रही है तो ये बहुत ही अच्छी दवा है। दोस्तों, यह जो सिरप होती है शुगर फ्री सिरप है। इसको आप डायबिटीज़ वाले भी लोग ले सकते हैं। बहुत ही अच्छी रिजल्ट है इसका, आप एक बार यूज़ करके देखिए। दोस्तों, बहुत ही अच्छे साल्ट है इसके अंदर। ये हमारी कैसी भी खांसी है उसको बहुत जल्दी सही करती है और हमारे लंग्स के अंदर जो इन्फेक्शन होता है उसको बिल्कुल सही कर देती है। इस दवा का नाम है ब्रिजिट LS सिरप।